उर्दू टीचर के मज्जत अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे मकतूब निगारी के हवाले से हम एक शख्स से कोई बात कहना चाहें और वो सामने मौजूद न हो तो अपनी बात उसे लिख बेचना मकतूब निगारी या ख़त नवेसी कहलाएगा दूसरे अल्फाज में खत उस तहरीर का नाम है जिसमें एक शख्स दूसरे शख्स से अल्फाज के वसीले से हम कलाम होता है और अपना दिल्ली मुद्दा बयां करता है मौलवी हक के अल्फाज में खत दिल्ली जज्बात एहसास का रोजनामचा और इसरार हयात का सहीफा है खतूत की अकसाम की बात करें तो उसकी कई क़स्में हैं मिसाल के तौर पर निजी खतूत वो खत जिसमें लिखने वाला अपने जाती हालात मसाइल से अपने किसी रिश्तेदार या दोस्त वगैरह को आगाह करता है ऐसे खतूत को निजी खतूत कहा जाता है अदबी खतूत अदबी खतूत या मशाहिर के खतूत वो खतूत हैं जो अदबी शख्सियात मसला गालिब मौलाना अब्दुल कलाम आजाद सर सैद अहमद खान अलामा इकबाल वगैरह ने लिखे हैं। इन मशाहर के खतूत से हमें सियासी माशी माशरती और तारीखी हवालों से मुफीद मालूमात मिलती हैं। कारोबारी खतूत से मुराद वो खतूत हैं जो कारोबारी नौीय के होते हैं ऐसे खतूत में कारोबार के हवाले से बात की जाती है सरकारी खतूत इससे मुराद सरकारी नौीय के खतूत हैं मिसाल के तौर पर सरकारी इदारों की तरफ से मुलाजमिन को लिखे जाने वाले खतूत बोर्ड्स की जानिब से स्कूलों को लिखे जाने वाले खतूत वगैरह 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 खत में दिल्ली जज्बात तो एहसास का इजहार होता है खतूत निजी मालूम का एक बड़ा जरिया भी होते हैं निगार महज निजी बातें ही कलम बंद नहीं करते बल्कि अपने अहद माहौल पर भी इजहार ख्याल करते हैं उर्दू जबान में खतूत निगारी की बात की जाए तो गालिब के खतूत काफी मशहूर हैं क्योंकि गालिब रिवायत शिकनी करते हुए खत को एक नया अंदाज दिया सादगी बख्शी और आसान बना दिया